क्या मेरी रेहड़ी की कमाई इतनी है कि मैंने एक एप्पल का स्मार्ट वॉच भी खरीद लिया। चलिए आपको बताती हूँ, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और एक लाइक जरूर करना। आज व्यापार जाते समय मुझे होली माँ के दर्शन भी हो गए और मैं खुशकिस्मत हूँ कि मेरे को होली माँ के दर्शन हुए। आप लोगों ने दर्शन किए कि नहीं, कमेंट में मुझे जरूर बताना। और तो और दोस्तों, आज बाजार में भी बहुत सारे लोग थे तो लहसुन का व्यापार भी बहुत अच्छा हुआ है। देखिए दोस्तों, आप देख सकते हैं आज का व्यापार इतना सारा हुआ है और साथ साथ मैंने खरीद ली एक सिंपल सी वॉच, वो भी मेरे बच्चे के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।